आवाज बहुत ज्यादा करता है। ओके, कैल्शियम की मेडिसिन ले चुका हूँ, कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है और पेन नहीं होता है, सो प्लीज एडवाइज मी। शर्मा जी, अगर आपके घुटनों में आवाज आ रही है तो आपने आपकी एज नहीं बताई, लेकिन कोई बात नहीं। अगर आपके घुटनों में आवाज आ रहा है तो आपको कैल्शियम के सप्लीमेंट्स डेफिनेटली लेने चाहिए। अगर आपने कैल्शियम के सप्लीमेंट्स लिए हैं और आपको फर्क नहीं पड़ा है तो दैट मीन्स ओनली वन थिंग कि आपको जो कैल्शियम दिया गया था उसका डोसेज सही नहीं था। कैल्शियम का डोज आपको आपके वेट के हिसाब से लिया जाता है। आपका जो वेट है और आपको किस तरह का कैल्शियम का कंपाउंड सूट करता है उसके हिसाब से आपको कैल्शियम सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं। कैल्शियम मार्केट में अलग अलग तरह के आते हैं, उसमें सबसे बेस्ट और सबसे अच्छा एब्जॉर्ब होने वाला जो कंपाउंड है वो है कैल्शियम सिट्रेट। ये काफी इजीली और कंप्लीटली एब्जॉर्ब होता है आपकी बॉडी में, लेकिन ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है। तो आप कैल्शियम सिट्रेट के सप्लीमेंट्स स्टार्ट कर दीजिए, इससे आपको फर्क पड़ेगा। इसके साथ साथ आप कोल कैल्सिफेरॉल भी ले सकते हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल अपराइज D3, वो आप हफ्ते में एक बार आप लीजिए मिल्क के साथ मिक्स करके, तो उससे भी आपको फर्क पड़ेगा। इसके साथ साथ आप पानी ज्यादा पीजिए। हो सकता है कि डिहाइड्रेशन की वजह से भी कैल्शियम प्रेसिपिटेशन होता है, जिसकी वजह से जॉइंट पेन्स होते हैं। क्या आपने आपका ब्लड यूरिक एसिड लेवल चेक किया है? एक बार आपका ब्लड यूरिक एसिड भी चेक कर लीजिए। कभी कभी यूरिक एसिड का लेवल अगर ज्यादा हो जाता है बॉडी में तो उसकी वजह से भी ये कंप्लेंट होती है। आई होप यू गॉट योर आंसर।